नमस्कार मित्रांनो साठ वर्षाच्या म्हाताऱ्याने केला परपोच आज आपण व्हिडिओ पाहून थक्क व्हाल व्हिडिओ शेवटपर्यंत पहा स्किप करू नका काय आहे भीम आर्मीचा रोल जोडक्या गावातील घटना सिरसा पर्नाळामध्ये मोर्चा मुलतायगाम रानिया तहसीलच्या एरियात परपोचच्या प्रकरणावरून खून एम के न्यूजने केलेला वार्तालाप झुड़किया गांव का मामला है बहुत ही गरीब परिवार है इसका मूल तय गांव है डूरियावाड़ी है जो रानिया तहसील के अंदर आता है और ये गरीब परिवार अपने जीवन यापन के लिए गांव झुड़कियाँ दो साल पहले जाता है और वहाँ एक जमींदार के जमीन बुआई करके अपना जीवन यापन कर रहा है तो ये घटना एक तार की घटना है जब परिवार में छः सदस्य हैं तीन बेटे और तीन बेटियाँ हैं परिवार की छोटी छोटी बेटी जिसका नाम सुंदर देवी है वो अपने पिताजी के को रोटी देने के लिए जब खेत गई और वहां से तो वापिस आती है तो खेत का पड़ोसी है राधे श्याम नाम का है कोई लड़का नहीं है वो बुजुर्ग है वो साठ साल का है तो उसने बेटी से नंबर मांगे है तो उसने नंबर मांगा भी तो मेरे को नंबर दे मेरे से दोस्ती कर ले ये इसमें बयान के अंदर ये चीज आई है तो ये इस घटना को लगभग एक तारीख या दस दिन हो गए और घटना के बाद में जब बेटी ने उसको नंबर देने से मना कर दिया घर आ गई बेटी बेटी ने घर आ गई ये पूरा पूरा मामला अपने माँ बाप को बताया ऐसे माता जी मेरे साथ ये बात कही उसने ये बात कही है तो घर वाले अपनी इज्जत को बचाने के लिए मान सम्मान के लिए अभी चलो घर उसके पार, उनके पास जाके उनको शिकायत करके कर आ जाते हैं और मामला चलो इन्होंने कर दिया ये बुजुर्ग है तो हमें ज्यादा कार्रवाई न करके इनको दे देते हैं एक बार शिकायत कर देते हैं तो जब परिवार शिकायत करने के लिए उन आरोपियों के घर जाता है तो आरोपियों ने गुस्से में होकर रात को लगभग साढ़े नौ बजे पूरे परिवार के ऊपर हमला किया है जी और परिवार का मुखिया जो ओम प्रकाश जी मेघवाल है उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है और बाकी परिवार में जो बेटी है माता जी है बाकी पूरे परिवार को लाठी डंडों से पीटा जाता है और ये मामला एक तारीख का मामला है और इसके अंदर आज लगभग दस दिन हो गए हैं दो तारीख की एफ आई आर है एक नंबर एफ आई है जी तो इसमें धाराएं लगी तीन सौ धारा लगी है जी तीन सौ भी धारा लगी है चौंतीस लगी है तीन है और चार धारा लगी है दस दिन होने के बाद भी आज तक प्रशासन के कानों में जू तक नहीं रह है तो परिवार ने परसो भीम आर्मी के पास कोल दी भी ऐसे करके ये घटना हुई है और हमारे को न्याय नहीं मिल रहा है तो भीम आर्मी मैं भीम आर्मी प्रदेश माची सतपाल गोड़ हरियाणा से तो मेरे पास जैसे ही गोल आती है तो मेरा खून खोल उठता है क्योंकि समाज के ऊपर जब भी बहन बेटियों के अत्याचार की बात आती है तो भीम आर भी मैदान में आती है तो मैंने परिवार से बात की और ग्राउंड रिपोर्ट भी जानी मैंने ये भी नहीं ठीक है परिवार ने जो बात कही है वो बात मैंने सुनी और मैं सीधा मैदान में आ गया मैंने ग्राउंड रिपोर्ट ली और जाके देखा भी उन्हें वहां बताया भी ये जो लोग है चार लोगों के नाम दिए है ये शरारती तत्व का गांव में ये दारू पी के हरदम ये दंगाबाजी करने वाले लोग है और दुख की बात इसमें एक ये बात है पत्रकार महोदय जी राधे श्याम नाम का जो है व्यक्ति है उसका एक लड़का पुलिस में डिपार्टमेंट में नौकरी भी करता है अगर वो इस तरह के की गिनोनी हरकत करता है तो मानवता शर्मसार होने वाली कहाँ इसमें बात मानवता की बात कहाँ है तो मानवता तार तार हुई है और शर्मसार हुई है तो हम पुलिस प्रशासन एसपी साहब से यह निवेदन करते हैं कि इस मामले में जल्द से जल्द कार्रवाई करें और जो भी अधिकारी हैं इसमें कार्रवाई नहीं कर रहे हैं उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाए क्योंकि 10 दिन हो गए 302 धारा भी लगी और आज तक जो चौकी इंचार्ज है जमाल का और थाना एस एच तो अधिकारी है चौपटा का वो भी कार्रवाई नहीं कर रहे हैं और डीएसपी इसमें जगत सिंह मौर्जी है आज तक उन्होंने भी इसमें कोई कार्रवाई नहीं की है तो अगर पुलिस प्रशासन जल्दी से जल्दी कार्रवाई नहीं करता है एक एक सॉरी इसमें बात है कि इसके अंदर क्योंकि परिवार मेघवाल समाज से आता है ऐसे समाज से आता है तो आज तक इसके अंदर ऐसे एक्ट भी नहीं लगाया है जो

हरियाणा को हम बंद करने का काम करेंगे